अस्सलाम वालेकुम सामीन। खांसी का दौरा है और टोटकों ने खांसी की तबाही कर दी है। टोटके, गलत टोटके। ठीक है, आपने सिर्फ तफरीक करनी है। खांसी कौन सी है? खुशक खांसी है तो उसके लिए अलग दुआ है, और अगर बलगम वाली खांसी है तो उसके लिए अलग दुआ है। खुशक खांसी के लिए आपने क्या करना है, सूजी का पतला सा हलवा बना के या गाजर का हलवा पतला सा बना के ये सुबह दोपहर शाम खाएं। और उसके साथ साथ आपने हल्दी 50 ग्राम, मुलट्ठी 50 ग्राम, सौंफ 50 ग्राम, और इसके अंदर 20 ग्राम उस्तु खुदूस, इसकी फकी बना के 1 1 चम्मच 3 टाइम इस्तेमाल करें। खुशक खांसी इससे ठीक होगी। बलगम वाली खांसी, उसके लिए शहद के अंदर काली मिर्चें इस्तेमाल कर सकते हैं, लौंग, दारचीनी, अदरक का कहवा इस्तेमाल कर सकते हैं। ये चीज़ें इस्तेमाल करेंगे तो इससे बलगम वाली खांसी वो ख़त्म होगी। ये करें, इंशाल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। अस्सलाम वालेकुम।